Okay, gentlemen, good morning. Wonderful morning view from Ram Current Nature Blessing videos on 5th March. Please enjoy. ये है जी सीढ़ी नुमा खेत छोटे छोटे घरों के साथ, पीछे हिल व्यू एंड ब्यूटीफुल सनराइज। ये एरिया है जी थापली वाला एरिया जो मोनी हिल्स के नीचे है। आप इस एरिया का आनंद उठा रहे हैं। बड़ा साफ सुथरा, पोल्यूशन फ्री, बहुत ही आनंद में। चलो आगे बढ़ते हुए, बहुत ही साफ सुथरा वातावरण। साफ पानी और पानी की कलकल आवाज़ के साथ देखिए आप, ब्यूटीफुल। थोड़ा आगे बढ़ते हुए ये जी खजूर का पेड़, बिल्कुल सुहानी ठंड। और क्लियर कर देता हूँ। ऊपर एक छोटा सा मंदिर है, आप देख सकते हो, रेड कलर का फ्लैग। यस, यहाँ का एयर क्वालिटी इंडेक्स इज बिटवीन 50 to 60, almost zero level as compared to other cities in India. Just enjoy beautiful morning view. पक्षियों की आवाज़ के साथ देखिए, बिल्कुल और थोड़ा सा व्यू ले लेते हैं। Thank you. Hope you must have enjoyed this video. If so, then please like it, subscribe it, and give your valuable comments. Thanks a lot. Take care.